2 मई 2026 को यह अलर्ट मैसेज लाखों लोगों के फोन में आया, लेकिन इसका जो टेस्टिंग चल रहा था वो पूरी तरह से फेल रहा। सरकार का मकसद है कि किसी भी आपदा में फोन के जरिए लोगों को कैसे अवेयर किया जाए, लोगों को कैसे जानकारी दिया जाए कि आप सुरक्षित हो जाइए, कुछ होने वाला है। पर सवाल ये है, किसी भी आपदा में लोगों का फोन सुरक्षित ना हो तो लोग क्या करेंगे? यह अलर्ट मैसेज का जो टेस्टिंग चल रहा था इसीलिए फेल हो गया, क्योंकि मेरे फोन में ऐसा कुछ अलर्ट मैसेज आया ही नहीं। वैसे आपके फोन में यह अलर्ट मैसेज आया? कमेंट बॉक्स में बताइए और फॉलो कर लीजिए।